जम्हाई सिर्फ नींद नहीं, ये आपके दिमाग का कूलिंग फैन है। पहले लोग मानते थे कि ये ऑक्सीजन की कमी से होती है, लेकिन रिसर्च बताती है जम्हाई दिमाग का तापमान कम करती है। किसी को जम्हाई लेते देखकर हमें भी क्यों आती है? क्योंकि हमारा ब्रेन का एम्पैथी सर्किट एक्टिव हो जाता है। यानी ये एक तरह का सोशल कनेक्शन है। दिलचस्प बात, ठंडी हवा में जम्हाई कम आती है और एथलीट्स मैच से पहले ज्यादा जम्हाई लेते हैं, फोकस बढ़ाने के लिए।